बिना साउंड इफेक्ट के आपकी वीडियो कुछ ऐसी लगेगी। आज मैं आपके लिए लेके आया एक साउंड इफेक्ट वेबसाइट जिसे आप डाउनलोड करके वहां से मैं कोई सा भी म्यूजिक डाउनलोड कर सकते हो और अपने इंस्टाग्राम यूट्यूब पे यूज कर सकते हो। ये है वो वेबसाइट जहाँ से आप कोई भी म्यूजिक ले सकते हो। ये आप म्यूजिक सुनिए, मैं सारे म्यूजिक सुनाऊंगा कि आपके तो थोड़ा बैलेंस ले रहा है। ये वो वेबसाइट है जहाँ से आप कोई भी म्यूजिक ले सकते हो।